तो अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से। तो दोस्तों अभी 6:30 हो चुके हैं, शाम का टाइम हो चुका है तो अभी सनसेट भी होने वाला है, थोड़ा सा रहता है। तो अभी मैं पड़ा हूँ छत पे। मैंने इन सब को जो है मतलब कि वो सबको इधर उधर कर दिया इनका सामान। तो अभी इन सबको मैं दाना डालता हूँ और दाना डाल के आपसे बात करता हूँ। दोस्तों आज जो है मैं अपने चूज़ों की फ़ीड भी ले आया हूँ। ये देखो, ये चूज़ों की फ़ीड है, 14 नंबर फ़ीड है। तो अभी मैं इनको गीला करके बारी बारी इन दोनों को भी खिलाऊंगा। उनको भी 14 नंबर फ़ीड डाल दी और चूज़ों को भी डाल दी है। क्योंकि ये फ़ीड ये बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। मैं इनके लिए जो है कनक भी लेके आया था, इन्होंने वो सारी की सारी ही ज़ाया की थी, अभी भी थोड़ी सी पड़ी हुई है। तो अभी मैं इनको ये 14 नंबर फ़ीड खिलाता हूँ। और आज हम सारे बर्ड्स को अपने हाथों से खाना खिलाएँगे। मैंने उनको भी थोड़ा सा खिला दिया, इनको भी खिला दिया, अभी इनकी बारी। तो दोस्तों पहले मैं इस ब्लैक वाले को खिला रहा हूँ, फिर मैं खिलाऊंगा उसको भी भूख लगी हुई है, इसको भी। पहले हम खिलाते हैं इसको। डिप्रेशन ये क्या कर दिया भाइयों बड़वे यार, ये देखो इसने पता क्या किया है। मैं इसको खिला रहा हूँ, ठीक है, अपने हाथों से। इसने वो यार मैंने कोली आहिस्ते पकड़ी, इसने कोली गिरा दी है और सारा दाना नीचे गिर गया यार। चलो कोई बात नहीं। अभी जो है मैंने इनको दाना खिला के जो है बाहर खोल दिया है, ठीक है। अभी ये लोग घूम रहे हैं और खा पी भी रहे हैं। अभी थोड़ी देर तक ये सेट हो जाएंगे। तो बता के बच्चों को भी नहलाना है, तो अभी टप में पानी भरते हैं। तो अभी मैंने सबको जो है दाना पानी खिला दिया, सबका पेट भर चुका है। और ये बच्चों को डिप्रेशन। तो दोस्तों अभी पता क्या, बच्चों का जो पानी है वो भी भर है, थोड़ा सा रह गया। तो फिर इनको भी पानी में छोड़ते हैं, हो ही गया, इनको छोड़ते हैं पानी में। ये लोग अभी जो है पता के बच्चे भी पानी में आ चुके हैं। ओ यार ये तो बड़े बड़े लग रहे हैं। अली ने कहा था मुझे, ओ ये बड़े लग रहे हैं, डिप्रेशन। तो से भी बड़े हो रहे हैं माशाल्लाह से। ये भी बहुत जल्दी जल्दी बड़े हो रहे हैं। और जो भी छोटे चूज़े हैं इनको भी खोलते हैं बाहर। और ये दोनों तो बाहर निकल ही आए हैं। जो मैंने छोटे चूज़ों को भी इस मक्कर में छोड़ दिया है, बाकी सब लोग उधर घूम फिर रहे हैं, ये इधर अपने मज़ों में है, ठीक है। तो यार अभी कल को मैंने इनका पिंजरा धोया, दोबारा इन्होंने गंदा कर लिया है। इनका भी कुछ इंतज़ाम करते हैं। अभी मैं लाऊँगा कलरफुल चिक्स भी लाऊँगा, जैसे मुझे टाइम लगा। अगर नहीं लगा तो फिर मैं नहीं लाऊँगा। ये दोनों अभी इंजॉय कर रहे हैं अभी इधर। एक तो आपके भाई को डिप्रेशन हुआ पड़ा, बातें नहीं बोली जा रही हैं, पता नहीं क्या क्या बोली जा रहा हूँ। तो दोस्तों अभी हो चुका है सनसेट और सन हो चुका है सेट। डिप्रेशन अभी सनसेट हो चुका है, सन हो चुका है गुम। तो अभी इन सबको मैं बंद करूँगा। और यार मैंने मोटरसाइकिल भी तोड़ लिया। हाँ हमने मोटरसाइकिल भी अपनी तोड़ ली है जी। ये देखो प्रोग्राम तो बढ़ गया। ये क्लिप चेक करें आप। स्वाद लेना ते लेके जावांगे। बस। तो दोस्तों ये तो मोटरसाइकिल तो टूट गई, कोई मसला नहीं, क्योंकि ये वैसे भी ख़राब थी। तो अभी जो है मैं इन सबको बंद करता हूँ, चूज़े भी उधर खुले हुए हैं। तो दोस्तों अभी जो है मैंने सबको बंद कर दिया, अज़ानें भी होने लग गई हैं। तो अभी हम चलेंगे नीचे। तो यही था आज की हमारी वीडियो। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपको जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। और यार सब्सक्राइब कर दो चैनल को।